दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर शेर नहीं है और शायद अभी आपके आसपास ही मौजूद है। दुनिया के सबसे खतरनाक जानवर कौन से हैं? नंबर 1 हर साल सबसे ज्यादा इंसानों की जान लेता है। नंबर 3 मगरमच्छ। मगरमच्छ का जबड़ा इतना ताकतवर होता है कि शिकार के बचने की संभावना बेहद कम होती है। नंबर 2 सांप। जहरीले सांप हर साल हजारों लोगों की मौत का कारण बनते हैं। नंबर 1 मच्छर। जी हाँ, दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर शेर या मगरमच्छ नहीं है बल्कि मच्छर है। मलेरिया और डेंगू जैसी बीमारियों के कारण हर साल लाखों लोग प्रभावित होते हैं। क्या आपको पता था कि मच्छर नंबर 1 है? कमेंट में बताइए।